السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز بھائیو، ابھی آپ سورة الحجرات سن رہے تھے کہ جو سورت اس لحاظ سے بڑی عظیم سورت ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو مختلف طرح کے آداب اور اخلاق کا درس دیا ہے. جو اخلاق و آداب، سب سے پہلے ایک مسلمان کا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا آدم ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ بعد خصوصاً رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک مسلمان آپ کا اس کا ادب آپ کے ساتھ کیسا ہو، اور پھر مسلمانوں کے آپس کے آداب کا. انہی آداب میں سے ایک بڑا اہم ادب سن رہے تھے جس کی ہمیں سبھی کو جاننے کی اور بلکہ اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. وہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، یا ایوہ الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اجتنبوا، بچو، کثیرا من الظن، بہت سے گمانوں سے. ان بعض الظن اثم، کیونکہ بعض گمان گناہ ہے. گمان کیا ہوتا ہے؟ گمان وہ چیز کہ جو آپ کے ہاں ایک مشکوک چیز ہو، شک والی چیز ہو، جس پر آپ کو یقین نہ ہو. اور عام طور پر یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو بے بنیاد ہیں، جھوٹی ہیں، غلط ہیں. آدمی اپنے دل دماغ میں تصور کر لیتا ہے کچھ، اور حقیقت کچھ اور ہوتی ہے. اور یہ گمان کبھی اچھا ہوتا ہے، کبھی برا ہوتا ہے. اچھا گمان اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے اور نیک بندوں کے ساتھ ہے، تو یہ گمان رکھنا واجب اور فرض ہے. بلکہ اللہ کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہونا کفر ہے. تو اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ہمیشہ ایک مسلمان کا اچھا گمان ہو. اللہ فرماتا ہے حدیث قدسی میں، انا عند ظن عبدی بی، کہ میرا بندہ میرے بارے میں جو گمان رکھتا ہے، میں اس کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہوں. اچھا گمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ واقعی ہی اس کے ساتھ اچھا کر دیتا ہے. برا گمان رکھتا اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اللہ تعالیٰ واقعی ہی اس کے لیے کوئی آفت مصیبت ڈال دیتا ہے. اس سے معلوم کیا ہوا کہ ہمیشہ مسلمان کا اللہ کے ساتھ اچھا گمان ہو، چاہے حالات ظاہراً کتنے بھی آپ کو مشکل کیوں نہ نظر آتے ہوں، بیماری تکلیف کتنی بھی زیادہ کیوں نہ ہو، پریشانی غم کتنا بھی بڑا کیوں نہ آ جائے، لیکن ایک مسلمان مومن کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی تقدیر سے ہے، اور اللہ مومن کے لیے جو مقدر کرتا ہے اس کی خیر کا ہے. آپ مانتے ہیں عجب لامر المؤمن، کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے. ان اصابته سراء شکر فکان خیر اللہ، اگر اس کو کوئی اللہ کی طرف سے خوشی ملتی ہے، نعمت ملتی ہے، اس پر شکر ادا کرتا ہے، تو اس کے لیے خیر ہے. وان اصابته ضراء فصبر كان خيرا له، اگر اسے کوئی اللہ کی طرف سے کوئی تکلیف مصیبت آتی ہے، اس پر صبر کرتا ہے، تو اس کے لیے خیر ہے. معنی کیا ہوا؟ کہ مومن کے لیے ہر حال میں اللہ کی طرف سے جو مقدر ہے اس میں خیر ہی ہے. چاہے ظاہراً جس طرح بتایا ہے کہ بعض اوقات ہمیں اس میں کوئی نقصان تکلیف بھی کیوں نظر آتا ہو. تو سب سے پہلے تو گمان کے حوالے سے یہ چیز کہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھنا، کیسے بھی حالات کیوں نہ ہوں، اور یہ فرض ہے. اسی طرح مسلمان مومن لوگوں کے بارے میں، اللہ کے نیک بندوں کے بارے میں، ان کے بارے میں بھی ہمیشہ اچھا گمان رکھنا، یہ بھی مسلمانوں کے فرائض میں سے ہے. ظاہراً ایک نیک آدمی مسلمان ہے اور اس سے کوئی ظاہراً کوئی ایسی چیز صادر نہیں ہوئی کہ جو آپ کے لیے کسی لحاظ سے نقصان کی ہو، تو اصل یہی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ خیر کرنا چاہتا ہے. آپ کی بات کہی، خیر کی بات کہی. تو مسلمانوں کے ساتھ بھی، نیک لوگوں کے ساتھ بھی اچھا گمان رکھنا فرض اور واجب ہے. اسی طرح
दूसरी तरफ बुरा गुमान है। अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना बाअ वज़न इस्म, हाँ सारे गुमान गुनाह नहीं है, बाद औकात गुमान अच्छा होता है जो रखना फर्ज है, और बाद औकात गुमान बुरा होता है लेकिन क्या रखना वो कर सकते नहीं कर सकते। हाँ बुरा गुमान दो तरह का है या दो तरह के लोगों के साथ है, एक वो बुरा गुमान जो आम लोगों के बारे में नेक लोगों के बारे में, ये तो गुनाह है, बुरा गुमान रखना किसी भी नेक आदमी के बारे में, किसी आम आदमी के बारे में कि जिससे जाहिरन कोई शर कोई ऐसी चीज जाहिर नहीं होती उसके बारे में बुरा गुमान रखना ये गुनाह है, लेकिन कभी ये बुरा गुमान रखना जायज भी होता है बल्कि मुमकिन है कि जरूरी भी हो। कब? कि जब कोई शर पसंद आदमी है, शरीर आदमी है, मारूफ है अपने शर में, तो ऐसे लोगों के बारे में आदमी बुरा गुमान रखना उसके लिए जायज है बल्कि बालुका जरूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई एक अहादीस इस मौजू पर साबित है। एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, आपने उसके उसने इजाजत मांगी आपके पास आने की, आप मते इज़िनु लहू बिसा खुलाशीरा, इसको आने की इजाजत दो, बहुत बुरा आदमी है। जब आया आपके पास तो आप उसके साथ यानी कि बातचीत में जरा हंसे और मुस्कुराए इस तरह से, तो साहबा हैरान हुए कि कैसे आप उसके बारे में कह रहे थे कि बुरा आदमी है और जब आपके पास आया तो आपने उसके साथ इस तरह का मामला किया। तो आपने क्या फरमाया कि बाद औकात लोग ऐसे होते हैं, शरपसंद होते हैं, उनके साथ वाकई ही आदमी को जाहिरन इस तरह का मामला करना होता है अगरचे बुरा है, और आपने उसके बारे उसकी बुराई लोगों को बयान कर दी कि बुरा आदमी है। और इस तरह की अहादीस मिलती हैं कि जिसमें बुरे आदमी के बारे में लोगों को तंबीह करना ये जरूरी होता है ताकि लोग उसके शर से बचें, और खुद भी आदमी इस तरह के बुरे लोगों के बारे में जो है वो बुरा गुमान रख सकता है ताकि उसके शर से महफूज रहे। इस गुमान के हवाले से ये वैसे अमूमन क्या है कि मुसलमानों के बारे में हमेशा अच्छा गुमान हो, दिल में दिल साफ हो, और ये इंसान पर मुनहसर है कि आदमी का दिल कैसा है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अच्छा गुमान हमेशा अच्छे दिल से पैदा होता है, अच्छे दिल की अक्कासी करता है, और बुरा गुमान हमेशा बुरे दिल की अक्कासी करता है कि दिल बुरा है। कुरैश के एक बड़े अजीम आदमी तलहा इब्न अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रहमहुल्लाहु ताला, ये ताबी हैं तलहा, उनके बाप अब्दुर्रहमान इब्न औफ अशर मशरा सहाबा में से हैं, तो कुरैश के अजीम लोगों में से थे और बड़े सखी थे। उनके बारे में आता है कि सखावत मारूफ थे, दोस्त आते लोग आते खूब उन पर खर्च करते। तो एक दिन उनकी बीवी उनको कहती है, देखिए मैं सिर्फ आपको मिसाल देना चाहता हूं कि किस तरह एक ही चीज के बारे में दो तरह के गुमान और ये दिलों की अक्कासी। तो बीवी उनके बारे में उनको कहती है कि तुम्हारे दोस्त जो तुम्हारे पास आते हैं बड़े खुदगर्ज किस्म के लोग हैं। उन्होंने कहा कैसे? कहने लगी कि जब तुम्हारे पास माल दौलत होता है, फरावानी होती है, तो तुम्हारे पास चले आते हैं, खाते पीते हैं, और जब कभी तुम्हारे ऊपर तंगदस्ती होती है तो तुम्हारा साथ छोड़ देते हैं, तुम्हारे पास नहीं आते। ये बीवी का तबसरा है इन लोगों के बारे में। लेकिन तलहा इब्न अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं कि ये बल्कि मेरे दोस्तों के उनके अजीम होने की और उनके अच्छे होने की दलील है। किस लिए? कि वो जब देखते हैं कि मेरे पास माल है, उनकी खिदमत करने के वसायल हैं, तो मेरे पास चले आते हैं ताकि मैं उनकी खिदमत कर सकूं, और जब मुझे तंगदस्त देखते हैं तो मेरे पास आकर मुझको परेशान नहीं करते। एक ही चीज, एक ही तरह के लोग, लेकिन सिर्फ जाविया सोचने का देखने का क्या है यह है। इससे हमें क्या सबक मिलता है कि हम किस तरह से बाद औकात बुरी चीजों के बारे में भी अच्छा गुमान रख सकते हैं, और यही असल हमें सबक मिला है। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं
कि तुम्हारे भाई के मुंह से अगर जाहिरन कोई ऐसी बात भी निकले जो अच्छी ना हो, तब भी उसमें अच्छा माना ढूंढो कि शायद उसने कोई अच्छी बात कहना चाही थी लेकिन लफ्ज ऐसा निकल गया। इसी तरह बात दूसरे ताबईन कहते हैं कि अगर तुम्हारे भाई से तुम्हें कोई जाहिरन ऐसा मामला नजर आए कि जो तुम्हें अच्छा ना लगे, बात हो कोई भी चीज हो, तो उसका उज़र ढूंढो, सौ उसका उज़र ढूंढो, और अगर फिर भी उज़र न मिले तो क्या कहो कि यकीनन उसका कोई उज़र होगा लेकिन मुझे मालूम नहीं हुआ। भाइयों, ये वो अजीम तालीम, अगर हम इस पर चल पड़े, इस पर अमल पैरा हो जाएं और वाकई ही दिलों में अल्लाह ताला के इस अदब को उतार लें, तो देखें जिंदगी किस तरह आसान हो जाती है। हमारे झगड़े, फसादात, अदावतें, दुश्मनियाँ, नफरतें घरों के अंदर, भाइयों के अंदर, खामद बीवी के दरमियान और पार्टनर लोगों के दरमियान, सभी उसके पीछे शैतान का सबसे बड़ा वार ये है, बदगुमानी का, कि वो तुम्हारे बारे में ऐसा सोच रहा है, वो तुम्हारे बारे में ऐसा करना चाहता था, वैसा करना चाहता था। लेकिन जब दिल साफ होता है तो उसकी अक्कासी इस अंदाज से आपके सामने आती है जिस तरह अभी मिसाल सुन रहे थे। तो ज़रूरत है मुसलमान को अपने दिल को साफ करने की, क्योंकि साफ दिल ही है कि जो क़यामत के दिन जन्नत में दाखिल होंगे। इल्ला मन अतल्लाहा बिकल्बिन सलीम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि जो अल्लाह के पास कल्बे सलीम लेकर आता है। हाँ, कल्बे सलीम क्या है कि जो अल्लाह के बारे में भी शिर्क व शुबहात से पाक हो और बंदों के हवाले से भी इस तरह की बदगुमानियों से, इस तरह की चीज़ों से पाक हो, यह है जो कल्बे सलीम है। तो ज़रूरत अपने दिलों को साफ करने की, दिलों को साफ करने की। दुनिया की भी सआदत इसी में है। हाँ, दिल साफ है सभी के बारे में, दिल उसमें कोई ऐसी अदावतें नहीं हैं तो आदमी मुतमइन है अल्लाह के हवाले से क़यामत के दिन भी। वो आपने वो सहाबी की मिसाल सुनी होगी कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे, आप मैं कि अभी एक आदमी मस्जिद में दाखिल होगा जो जन्नती है। एक आदमी आया, अगला दिन हुआ, आपने फिर फरमाया एक आदमी मस्जिद में अभी दाखिल होगा जो जन्नती है। तीन दिन आप ऐसा फरमाते रहे और तीनों दिन वो सहाबी मस्जिद में आता रहा। तीसरा जब दिन हुआ तो एक सहाबी अब्दुल्लाह इब्न उमर या अमर उनके पीछे चल पड़ते हैं और जाके तीन दिन उसके घर में रहते हैं, इजाजत लेते हैं घर में रहने की, ठहरने की, और जाहिर मालूम होता है कि शायद वो अकेले घर में थे। तो तीन दिन उसके घर में रहते हैं ताकि उनको देखें कि वो क्या करते हैं। तो देखा कोई खास ऐसा अमल जाहिर नहीं हुआ, आम मुसलमानों जैसी नमाजें हैं, वो इस तरह के अमाल हैं। तो तीसरे दिन पूछते हैं कि आखिर तुम क्या अमल करते हो कि मैंने नबी करीम अलैहिस्सलाम को तीन दिन ये फरमाते हुए सुना कि मस्जिद में एक आदमी दाखिल होगा जो जन्नती होगा और तुम दाखिल होते थे। मैं सिर्फ ये देखने आया हूं कि तुम्हारा अमल कैसा है, कौन सा अमल है कि जिस वजह से तुम्हें दुनिया में जन्नत की बिशारत दी जा रही है। तो सहाबी कहते हैं कि जो तुमने मुझे देखा ऐसे ही है, यही नमाजें, यही रोजे, यही आमाल जो बाकी लोग कर रहे हैं। हाँ, एक बात जरूर है कि मैं रात को सोता हूं और मेरे दिल में किसी मुसलमान के बारे में कोई मैल नहीं होता, किसी मुसलमान के दिल में, किसी मुसलमान के बारे में मेरे दिल में किसी तरह की कोई बात नहीं होती। हाँ, ये जरूर है। हाँ, ये भाइयों दिलों की सफाई, ये है दिलों का सलीम होना कि जो दुनिया की सआदत भी इसी में है और आखिरत की सआदत भी इसी में है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ये दिल अता फरमाए और इन दिलों को हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। बारकल्लाहु फीकुम, जज़ाकल्लाहु खैर, व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद।